हेलो गाइस, ये मैंने मंगवा लिए हैं लेंस कार्ट से ब्लैक ब्लू फुल रिम एविएटर मीडियम साइज़ और अपना ब्राउन ब्राउन फुल रिम वेफेयर मीडियम। ठीक है, तो इसको देखते हैं यार कैसे कैसे निकलेंगे। मैं तो फर्स्ट टाइम मंगवा रहा हूँ यार, तो अगर तुम्हें भी अच्छे लगे तो तुम भी मंगवा लेना। क्या बात कर रहे हो? नहीं, चलो इसको फाड़ देते हैं, इसकी पेन की ऐसी तैसी कर देते हैं। खुल जा सिम सिम। अरे ये तो पहले से खुला हुआ लग रहा है, पता नहीं, चलो देखते हैं। ये भी खुला हुआ लग रहा है, क्योंकि पैकेट भी ढंग से बंद नहीं करते हैं। खैर ये कुछ नहीं है इसमें, और बाकी खाली पन्नी है, के ऊपर बिल भी लगा हुआ है। बिल है, पता नहीं क्या बिल पे एक्चुअली क्यों लग रहा है, क्या है ये। ठीक है, 800 रुपये के भाई दोनों, सॉरी डिस्काउंट है। 1600 रुपये के दोनों थे ये जो मैंने मंगवाए हैं, तो इसको एक के साथ एक फ्री मिला है। तो 1600 3200, तो एक फ्री है तो मतलब 1600 हो गया, प्लस में डिस्काउंट वगैरह मिल गया मुझे 200-300 रुपये का, तो मुझे पड़ गए ये 1468, 1468 के। ठीक है, तो जल्दी से देख लेते हैं कैसे हैं क्या है। ठीक है, दोनों में तो एक खोलते हैं यार, पहले से खुला हुआ इसको देख लेते हैं। अरे वाह, सॉलिड पैकिंग है यार, मेरे दोस्त के पास भी थी ऐसी पैकिंग, सॉलिड है। ये है अपने इसको मैं बाद में खोलता हूँ। ये हमारे विंसेंट चेज के। ठीक है, इसको जल्दी से खोल लेते हैं यार, क्या है इसमें। अच्छा, एक रुमाल वगैरह भी है साफ़ करने के लिए। ठीक है, बंद कर दो इसको। सॉलिड है, ये सॉलिड है भाई। ये जो मटेरियल है ना, ये अच्छा है, इसमें अपना सेफ रहेगा। अच्छा, पहले ये देख लेते हैं, इसको मैं पहन के भी दिखाऊंगा कैसे लग रहा हूँ। एक पन्नी, उसके बाद फिर से एक पन्नी, पन्नी पे पन्नी। ओके, बड़ी सॉफ्ट सी है। तो भाई ये है विंसेंट का वेयरफेयर गोगल। ठीक है, ये पोलराइज वाला है, लेकिन इसमें मुझे ना थोड़ा सा लेंस पे क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ स्क्रैच है। क्यों ऐसा लग रहा है, या फिर मुझे लग ही रहा है। एक मिनट रुको, हल्का सा लग तो रहा है, थोड़ा सा स्क्रैच हल्का सा लग रहा है भाईजान। इस वाले पे ना हल्का सा लग रहा है, ध्यान से अगर तुम्हें दिखाई दे तो पता नहीं। चलो छोड़ो, कोई बात नहीं। ठीक है, इसे पहन के देखते हैं कैसा लग रहा है। हे अभी मैं इसको ढंग से कर देता हूँ, रुको कैमरे को। ठीक है भाईजान, ये देखो यार, आराम से देखो। पता नहीं अजीब सा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ये तो मेरे को यार एक्चुअली ना, तुम पहन के देखोगे ना तो ये बिल्कुल ब्लैक आउट हो रहा है और एकदम से ना दिख रहा है। ये बिल्कुल ही पोलराइज का यही फायदा है। खैर मुझे भी इतना पता नहीं है पोलराइज क्या होता है, लेकिन इसमें ना पोलराइज में तुम्हारा जो सनलाइट आती है ना, उसकी रेज आती है ना, उसको ज़्यादा आराम से इसको कम कर देता है, ऐसा कुछ है। चलो कोई नहीं, मैं दूसरा दिखाता हूँ तुम्हें। नीचे करते हैं कैमरा। तो डिसेंट लग रहा है, अच्छा लग रहा है। तुम्हें भी पता नहीं, तुम देख लो तुम्हें खुद अच्छा लग रहा होगा या नहीं अच्छा लग रहा। ठीक है, दूसरा भी देखते हैं कैसा लग रहा है। ठीक है, बढ़िया है, सॉलिड है। विंसेंट चेज लिखा हुआ है और इस पे पोलराइज का, सॉरी विंसेंट का अपना लोगो भी लगा हुआ है। और सॉलिड है क्या, तोड़ के देखूँ क्या यार अभी अभी तो मंगाए, छोड़ो इससे ज़्यादा। ये क्या है, सही है। चलो देखेंगे इसको भी अच्छे से, यूज़ करके देखेंगे तब देखेंगे ये क्या लिखा हुआ है। चलो ठीक है, जो भी है इसको रख देते हैं, सेकंड वाला खोलते हैं। चलो छोड़ो इसको, बाद में इसको रख दो बाद साइड में। भाई अब तू आ। ये हमारा ब्लैक ब्लू फुल रिम एविएटर। ठीक है,
इनके मैं इनबॉक्स में ना, इनबॉक्स बोल रहा हूँ, क्या बोलते हैं, डिस्क्रिप्शन में ना इनके वो मैं वो दे दूँगा दोनों के, कि भाई कौन सा कोड है और कौन से वाले हैं ये। तुम्हें अच्छा लगे तो मंगवा लेना यार, मुझे अच्छे लगे तो मैंने मंगवा लिए। अच्छा सेम, ओहो, रुमाल वगैरह भी सेम है, सब कुछ सेम है। ये हमारे एवेटर है, इसको भी पहन के दिखा दूंगा मैं यार कैसा लग रहा हूँ, ठीक है। कमेंट में लिख भी देना भाई ठीक ठाक लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं। अच्छा सॉलिड है। सारी सारी रात जगाता है यही। अबे खुल जा यार, इतना तो मेहनत मैंने पढ़ाई में नहीं करी जितना अभी कर रहा हूँ। यार ये वाइट क्यों दे दिए? ओके यार, लग तो अच्छे ना, ब्लैक क्यों लग रहा है मुझे यार? ये है तो ब्लू, मंगवाया तो ब्लू था लेकिन ब्लैक ब्लैक सा लग रहा है। नहीं तुम्हें भी लग रहा है ना ब्लैक? क्या पता धूप में ब्लू हो जाता हो। कोई नहीं, चलो देखते हैं इसको। सॉलिड है, ये भी अच्छा लग रहा है, ये भी आराम से, इसकी मटेरियल भी काफ़ी अच्छा है और आवाज़ भी कर रहा है। इसको भी पहन के दिखाऊँ क्या कैसे लग रहा हूँ? चलो देखना। इसको निकालो यार, क्या है ये बेकार की चीज़ लटकती रहती है। ओके अरे ब्लू ब्लू है थोड़ा सा, इसको भी देखते हैं कैसा लग रहा है, ठीक है। इसमें भी ना थोड़ा सा एक्चुअली भाई, मैं ना एक्चुअली नहाया नहीं हूँ, आई एम रियली सॉरी, इसलिए मेरे बाल भी ऐसे हो रखे हैं, मैं भी तुम्हें ऐसा लग रहा हूँगा। तो चश्मे को देखो, मुझे नहीं, हाँ चश्मे को देखो। तो एक मिनट रुको, देखो तुम्हें अगर अच्छा लग रहा हो साइड में देख लो तो ये मंगवा लेना, ठीक है। बाकी मुझे तो ठीक ठाक से लग रहा है, मेरे को तो ढंग से दिख भी नहीं रहा है इसमें, पता नहीं क्या, शायद पोलराइज वगैरह की वजह से ना। बाकी अच्छा है, अच्छा खासा लग रहा है, डिसेंट लग रहा है, नहीं? चलो ये थे भाई दोनों मेरे गॉगल्स, तो मैंने दे दिया तुम्हें रिव्यू कि ठीक ठाक लग रहे हैं, और तुमने देख भी लिया कि पहनने के बाद भी कैसे लग रहे हैं, तुम पे सूट करेंगे नहीं करेंगे, ये भी देख लेना भाई है, ठीक है। तो ये दोनों हमारे गॉगल्स डिसेंट है, अच्छे हैं, अच्छे लग रहे हैं, बहुत सही लग रहे हैं। और इनकी मैं डिटेल मैं तुम्हें दे दूंगा दोनों की, कि क्या कौन सा मॉडल है क्या है, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में। विंसेंट चेंज के हैं, अभी शायद ऑफ़र चल रहा हो, एक के साथ एक फ्री है, और 1600 रुपये का एक है, ये भी 1600 रुपये का था, तो मैंने दोनों मंगवाए। 3200 रुपये पड़ना चाहिए, 1600 पड़ना चाहिए ना डिस्काउंट के साथ, उसमें और डिस्काउंट मुझे लगा के 1468 के पड़ गए। तो थैंक यू सो मच गाइस, बाय बाय, टेक केयर।